आज तो मुलाकात होगी जो खटिया में लेटना पड़ जाइस। चलो तो संगवार में आज तो मस्त तबियत बहुत ही ज्यादा खराब होगी से एकर कारण से मैं बहुत लेट में सूत के उठता हूँ। तहन में उठ के आँख मुँह धोए बर चलते हैं। आँख मुँह अच्छे से धोए के बाद में खोल तरफ घूमे खातिर चलते हैं। तब मोला देखे ले मिलते की नान नान लेके मैंने बाबू ला खिलाते रहते। फिलहाल तो मैं मोर पेंट ला उतारे बर आए रहे, लेकिन अभी ले नाजे सुखा है। एक ठन तो सूख गई इसने, एक ठन तो नाज है। शाम होए में बहुत टाइम बचे रही मैं कुछ कर छोड़ के मैं घर आ जाता हूँ। अब मोर पिताश्री तो बोड़ा ला सीधा करे में लगे रहते। थोड़ी देर के बाद सीधा कर लेते। अब मोर तो आज सर्दी और खांसी की वजह से मोर तो बुरा हाल होगी इसने। फिलहाल तो अभी टेबलेट खा रहे हैं, अभी अच्छा लागत है। थोड़ी देर में शाम हो जाते तब मोर पेंट में उतार उतर के मैं घर ले लात हूँ। तहन मैं मूली खाए बर चलते हैं। पहुंच के बड़े वाले मूली ला खोज के उखान ले हैं। फिलहाल तो मोला मूली खाना बहुत अच्छा लगता और पाचन क्रिया करे में भी मदद करते। तेकर बार मैं ज्यादातर खाना पसंद करता हूँ। कौन कौन ला मूली खाना पसंद है वो जरूर कमेंट कर दिए संगवारी हो, ताकि मोहला पता चले। तो आज के ब्लॉग में इतना ही।